morning, everyone. I am Shibisha from Study Hall Education Foundation. Today, I will teach you mass communication. As you have seen my first video, part 1 of chapter 1, Introduction to Mass Communication of Senior Secondary Class. In that, we have discussed the basic things, what is communication, its definition, and ways of communication. How do we communicate? Through senses, verbal communication, non-verbal, and written. So, in this second part, we will further go through some important topics, that is, types of communication. Okay? So, let's start the types of communication. Okay, before starting with types of communication, let me tell you, why do we communicate? We have different situations, so communication depends on situation. Situation changes, okay? Sometimes we talk to ourselves, sometimes we talk to someone else, sometimes we talk to a large group, okay? So it totally, the communication is totally dependent on the situation. As it is written here, depending upon the situation in which it takes place. Okay? So depending on situation, we have different types of communication. And we communicate, as I told you, with ourselves, with others, with when we are facing our friends, family. Okay? That is face-to-face communication. Third type of communication is public address system, where we are not personally attached to anyone, but we communicate to a larger group. Larger group through radio, television, and other means of communication. So let's start with types of communication. We have four types of communication on the basis of this. First one is intrapersonal. Second is interpersonal. Third is group communication. And the fourth one is public communication. Through names, it is very clear that intrapersonal, interpersonal, group, and public. Intrapersonal. And it's very interesting also. Intrapersonal. You must be thinking, what is this? Intrapersonal? Have you heard this earlier? Have you heard this? Oh, maybe. Intra is talking to ourselves. Oneself means apne aap se baat karna. सबसे इंटरेस्टिंग चीज. अभी आप सोच रहे होंगे आज तक तो कभी सुना नहीं है इस टाइप का कम्युनिकेशन भी हो सकता है, पर सबसे खूबसूरत कम्युनिकेशन है और एक तरीके से कम्युनिकेशन है भी, क्योंकि इसमें कोई इन्वॉल्व ही नहीं है, आप किसे कम्युनिकेट कर रहे हैं. क्यों? कम्युनिकेशन के लिए मैंने आपको फर्स्ट डे बताया था कि दो लोगों की जरूरत पड़ती है. ऑब्वियसली आपको अपनी बात किसी से पहुंचानी किसी तक, तो आपको दो लोगों की जरूरत पड़ेगी. पर अब आप, मैं आपसे दूसरी बात कर रही हूँ कि अगर आप अपने आप से बात कर रहे हैं तो ये भी क्या है? कम्युनिकेशन है. और ये सबसे हेल्दी कम्युनिकेशन है. अपने आप से बात करना बहुत जरूरी है. हर वक्त सबसे बात करने से ज्यादा फ्रूटफुल होता है अपने आप से बात करना, जिसे हम कहते हैं इंट्रापर्सनल और सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन. और इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है मोनोलॉग्स. आपने देखा होगा काफी सारे प्लेज में, काफी सारे नॉवेल्स में, कि किस तरीके से कैरेक्टर जो है वो अपने आप से बात करता है, दैट इज मोनोलॉग. तो वही है, यहां कम्युनिकेशन अपने आप से हो रहा है और कम्युनिकेशन नहीं भी हो रहा है, क्योंकि इसमें कोई दूसरा इंसान इन्वॉल्व नहीं है, तो कोई प्रूफ नहीं है कि क्या चल रहा था अंदर. जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ इसका. कभी आप ड्राइविंग योर बाइक चला रहे हैं, स्कूटी चला रहे हैं, कुछ भी चला रहे हैं, कार चला रहे हैं, और अचानक से सामने कोई आ जाता है. आप अकेले ड्राइव कर रहे हैं पर आपको बड़बड़ाने लग जाते हैं, गुस्सा आता है, क्या बेवकूफ
इंसान है, क्या हो गया है, तमीज नहीं चलाने की मैनर्स नहीं है और इसको ट्रैफिक रूल्स नहीं पता, तो आप क्या करते हैं? यू टॉक टू योरसेल्फ, अपने आप से बात कर रहे हैं, कोई और नहीं सुनने के लिए। ऐसी बहुत सारी सिचुएशन होती है जब हम अपने आप से बात करते हैं कि कितनी बड़ी बेवकूफी कर दी मैंने, ओ माय गॉड क्यों कर दिया मैंने ऐसा, बिल्कुल अच्छा करा आज तो मैंने, बिल्कुल अच्छा करा। हम किसी से बात नहीं करते इसमें, आप खुद से बात करते हैं। ओके, सो नाउ लेट्स स्टार्ट विद द सेकंड टाइप, दैट इज इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। जैसे कि नाम बता रहे हैं, इंटर किसी और से चल रहा है कम्युनिकेशन, ठीक है। सो ये वन टू वन भी हो सकता है, आप अपने पेरेंट्स से बात कर रहे हैं, अपने फ्रेंड से बात कर रहे हैं, अपने टीचर से बात कर रहे हैं, अपने बॉस से बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें दो लोगों की जरूरत पड़ती है, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में एटलीस्ट टू पीपल, कम से कम दो लोगों की, और बाकी अभी मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से बड़ा ग्रुप में भी आप इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कर सकते हैं। फेस टू फेस कम्युनिकेशन है, आप इंसान को फेस कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसके पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। मोस्टली इनफॉर्मल होता है, हम कैजुअली बात करते हैं, अपनी बात डिस्कस करते हैं, लोगों से समझाते हैं, ठीक है, या फिर हम अपने शेयरिंग करते हैं, थॉट्स की शेयरिंग करते हैं, मोस्टली इनफॉर्मल होता है, पर कभी कभी ये फॉर्मल भी होता है, ठीक है। फ्रेंडली एटमोस्फियर होता है, ज्यादा इनफॉर्मल नहीं होता है, फ्रेंडली एटमोस्फियर होता है इसमें। और अब आप कहेंगे फॉर्मल कैसे होता है, फॉर्मल होता है जब कोई आपसे, कहीं आप इंटरव्यू के लिए गए हैं या फिर आप कहीं किसी से कोई जानकारी ले रहे हैं, ठीक है, किसी डेस्क पे जाके, हेल्प डेस्क पे जाके आप पूछ रहे हैं, आप किसी होटल गए हैं या आप किसी रेस्टोरेंट गए हैं, कोई जानकारी पर्सनली किसी तरीके से ऑफिशियली तरीके से ले रहे हैं। सो फॉर्मल एंड इनफॉर्मल दो तरह के टाइप्स है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के। तो बहुत क्लियर है, जब फॉर्मल है तो मतलब कोई इंटरव्यू चल रहा है, जॉब इंटरव्यू चल रहा है, या कहीं आप कोई टेकिंग या मैंने आपको बताया कि आप इंक्वायर कर रहे हैं कोई चीज, या फिर कोई ऐसी डिस्कशन हो रहा है जहां पे आपका पर्सनल कुछ थॉट्स या पर्सनल कोई चीज इन्वॉल्व नहीं है, तो वो आ जाता है फॉर्मल में। एंड इनफॉर्मल वन इज टॉकिंग टू योर फ्रेंड्स, पेरेंट्स, या फिर जरूरी नहीं है फ्रेंड्स पेरेंट्स, जहां पे हम बहुत कैजुअली फ्रेंडली होकर बात करते हैं और वहां पे हमें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं पड़ती कि हमें क्या बोलना है। ओके, सो फ्रॉम दिस वी विल मूव फॉरवर्ड टू ग्रुप एंड पब्लिक। ओके, सो एज आई टोल्ड यू अबाउट इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस एंड सर्विसेस। So, professionally also, this type of communication is must. So now, move to the next topic, that is group communication. Group means a very very common example is classroom. Teacher is interacting with group of students. Okay, here you know the teacher, teacher knows you. So here personal touch is also there, isn't it? Teacher knows you because she is teaching you. So यहाँ पे communication बड़े group में है, कम से कम 30-35-40 बच्चे, और कई कई lectures में तो आपके 50-60-100 लोग भी होते हैं, पर यहाँ पे जो teacher या lecturer है उसको अपने जितने भी उसको सुन रहे हैं या उससे interact कर रहे हैं वो almost सबके बारे में थोड़ा थोड़ा जानते हैं। तो यहाँ पर्सनल टच भी है और यहाँ पे कम्युनिकेशन थोड़ा इनफॉर्मल भी हो जाता है, ठीक है, बट पर्सनल टच ऐड हो जाता है, जैसे कि टीचर कम्युनिकेट करती है और एक दूसरे को हम जानते हैं और इससे हम आपस में डिस्कस भी करते हैं, तो ये वन वे कम्युनिकेशन नहीं है। एक तरफ से हर टीचर नहीं बोलती जाती, आपसे ही पूछते हैं, भाई आप बताइए, आप बताइए, अच्छा आप भी हमसे पूछ सकते हैं, टीचर से आप स्टूडेंट्स भी पूछ सकते हैं, है ना, टीचर आपसे पूछती है, आप टीचर से पूछते हैं, तो इट इज टू वे कम्युनिकेशन एंड विद अ पर्सनल टच। ओके, सो ग्रुप कम्युनिकेशन इस तरह से होता है। नाउ द लास्ट टाइप, दैट इज पब्लिक कम्युनिकेशन।
Public communication is also very important, but here one person is addressing a large group. Can you give him an example? Can you give him an example? Anyone of you? Yes. Yes, you're right. That of public communication example is leader or political leader giving a talking on a rally or giving speech. Okay? So here, what happened? बहुत सारे लोग हैं, हजारों, कई जगह तो उससे भी ज्यादा, कहीं इस कम गैदरिंग नहीं होती है. गैदरिंग 100 से ऊपर की गैदरिंग होती है और कोई लिमिट नहीं. Here, personal leader is addressing or speaking to a large group. ठीक है? तो ऑब्वियसली अगर आप 100 से ज्यादा लोगों को एड्रेस कर रहे हैं कहीं पे खड़े होके, तो आप सबको नहीं जानते होंगे, तो बहुत ऑब्वियस ही बात है. तो यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है, पर्सनल टच नहीं है. नो पर्सनल टच इज इन दिस टाइप ऑफ कम्युनिकेशन है ही नहीं. और जैसे मैंने आपको बताया, डोंट नो ईच अदर. हाँ, हो सकता है दो चार लोगों को आप जानते हो जो आपके आस पास बैठे हुए हैं, मे भी आप उनको जानते हो, पर सबको नहीं जानते होंगे. और यहाँ पे आप बहुत फॉर्मल बातें करते हैं, अपनी कोई बात वहां रखना चाहते हैं, दैट्स इट. तो इंटरेक्शन नहीं है. सो यहाँ पे इंटरेक्शन नहीं है, आप एक दूसरे को जानते नहीं है. इंटरेक्शन नहीं है तो क्या हो रहा है? मैसेज रिसीविंग हो रही है बस. एक इंसान, एक लीडर है, एक स्पीकर खड़ा होकर बोल रहा है और दूसरा इंसान खाली उसे सुन रहा है. ठीक है? यहाँ पे जो एड्रेस कर रहा है, जो स्पीकर है, उसके स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए, काफी पावरफुल होने चाहिए कि उसको लोग सुने. क्यों सुनेंगे आपको भाई कोई? तो इसके लिए आपके अंदर ऐसे स्किल्स होने चाहिए कि आपकी आवाज में दम होना चाहिए, आपकी बात में वजन होना चाहिए. ठीक है? आप कनेक्ट कर पाए लोगों से, आप ऐसी हवा में बातें ना करें जो कि लोगों को समझ में आए. तो इसमें पर्सनल स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है. दिस टाइप ऑफ कम्युनिकेशन, हियर पर्सनल स्किल्स आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट. अदरवाइज कितनी भी बड़ी गैदरिंग कर लीजिए, आपकी बात कन्वे नहीं हो पाएगी और वो मीटिंग फ्रूटफुल नहीं होगी. सो मैंने आपको पहले बताया था, पॉलिटिकल लीडर्स की एग्जाम्पल है और स्पिरिचुअल लीडर्स जो एक साथ हजारों लाखों लोगों को एक साथ एड्रेस करते हैं. और हाँ, उनकी कई रैलीज काफी सक्सेसफुल भी होती है, काफी मीटिंग सक्सेसफुल होती है, बिकॉज लोग उनको सुनते हैं. उनकी बात में कुछ चीज ऐसी होती है कि लोगों को अच्छी लगती है. अच्छा, ये क्योंकि ऑब्वियसली इतने बड़े ग्रुप को एड्रेस कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप अपने खाली नॉर्मल वॉइस से तो आप काम कर नहीं सकते. तो यहाँ पे आपको लाउड स्पीकर, माइक्रोफोन्स एंड मेनी मोर थिंग्स, आपसे तो बहुत कुछ आ गया है, तो इनका इस्तेमाल करना पड़ता है. लाउड स्पीकर, माइक्रोफोन्स का यूज इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है. इसके बगैर आप इस यू कांट वर्क विद पब्लिक कम्युनिकेशन विदाउट लाउड स्पीकर एंड माइक्रोफोन्स. सो होप यू हैव अंडरस्टूड दिस चैप्टर वेरी वेल. And this is the first chapter, Introduction to Mass Communication. If you have any doubt, any problem, you can give your, you can comment, you can ask me, inbox me. Okay? So I'm there for you. Thank you so much.